السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في شأن حبيبه تشريفا وتعظيما: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا وشفعنا مولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد عدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. اللهم صل على سيدنا وشفعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وعلى آل وأصحاب سيدنا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت الأوانم بطيب ذكره وغياه. إن نريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه منيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. بزرگوں اور دوستوں، پروردگار عالم کا بے انتہا فضل اور اس کا احسان اور کرم ہے ہم پر کہ اس نے ہمیں اپنے حبیب دو عالم کے آقا سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی امت با برکت میں پیدا فرمایا، اور آپ کے امتی یعنی آپ کے غلام ہونے کا ہمیں فخر عطا فرمایا، الحمدللہ. اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو فیض امتی کو حاصل کرنا ہے، اس فیض کو حاصل کرنے کے لیے آپ کے وارثین اولیاء کرام محبوبان خدا محبوب اللہ رب العالمین کے محبوبین خاص اولیاء سے ہمیں نسبت عطا فرمائی، الحمدللہ ثم الحمدللہ. اسی نسبتوں کے طفیل آج ہم اپنے آقا کے ولادت با سعادت کی خوشی مل کر منانے کے لیے جمع ہو گئے. آپ کی خوشی ہم تو کیا مناتے، پروردگار عالم آپ کی ولادت کی خوشی مناتا ہے، ملائکہ مناتے ہیں، انبیاء اولیاء مناتے ہیں، آپ خود بھی اپنی ولادت کی خوشی مناتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیر کو روزہ رہتے تھے، تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ پیر کے دن کیوں روزہ رہتے ہیں، تو آپ نے فرمایا اس دن میں پیدا ہوا، اسی دن مجھ پر پہلی وحی نازل ہوئی. تو نبوت کا ظہور اور آپ کی ولادت کی خوشی کے شکر میں خوشی میں حضور روزہ رہتے تھے، روزہ رہ کر عید مناتے تھے، خوشی مناتے تھے. تو بہرحال خوشی منانے کے مختلف طریقے ہیں، ہر زمانے کے لحاظ سے خوشی منائی جاتی ہے. اب ہم لوگ جو خوشی منا رہے ہیں کہ میلاد قصیدہ بردہ شریف وغیرہ کی تلاوت کی گئی، قرآن شریف کی تلاوت کی گئی، سارے ثواب کیا گئے، طعام طعام، یہ سب حضور کے ولادت کی خوشی میں ہم کر رہے ہیں، ہم سب مل کر کر رہے ہیں. اب یہ تو ہم آپ کے غلام ہیں، آپ کے امتی ہیں، آپ کی عظمت اور مرتبے کا اللہ نے ہم کو جس قدر بھی علم دیا ہے، جس قدر بھی احساس دیا ہے، اس کے ساتھ ہم یہ کر رہے ہیں. جبکہ ابو لہب جو حضرت سرکار کا چچا تھا،
सरकार जब पैदा हुए तो अबू लहब को उनकी बांदी सौबिया ने आकर ये इत्तला दी कि आपके भाई के घर यानी हजरत अब्दुल्ला के घर बच्चा पैदा हुआ है। उस वक्त ये नहीं मालूम कि आप नबी हैं। लड़का पैदा होने की खुशी सुनाई गई तो अबू लहब ने अपने सीधे हाथ की उंगली से इशारा करके कहा अंतु आजाद, यानी एक बांदी को आजाद करने का मतलब हजार दस हजार जुटा देना उस खुशी में, मतलब बांदी खरीदी जाती है पैसे दे के, अब उसको आजाद कर दिया तो बांदी नहीं रही, तो उतने पैसे उतना खर्च कर दिया उन्होंने खुशी में, सिर्फ इस खुशी में के अपने खानदान में एक लड़का पैदा हुआ है। लेकिन आप जब नबूवत के ऐलान किए तो अबू लहब आपका सख्त तरीन दुश्मन बन गया, इतना दुश्मन कि किसी और काफिर की मरम्मत में कुरान का कोई सूरा नाजिल नहीं हुआ जो अबू लहब के मुताल्लुक से नाजिल हुआ। अबू लहब की मरम्मत में तब्बत यदा अबी लहबिन की पूरी सूरत नाजिल हुई, उस हलाक हो अबू लहब और उसकी बीवी, बर्बाद हो जाए वह जहन्नम में दाखिल होंगे। इस तरह अल्लाह ताला उनके खिलाफ अबू लहब के खिलाफ जो है सूरत नाजिल फरमाई, इतना हुजूर का वो दुश्मन था, अल्लाह का दुश्मन था। उसका जब इंतकाल हुआ तो 5-6 महीने के बाद हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो आपके ही भाई होते हैं, उन्होंने ख्वाब में अबू लहब को देखा। बुखारी शरीफ में ये वाकया बयान हुआ है। तो हजरत अब्बास ने ख्वाब में देखकर अबू लहब से पूछा, अबू लहब दुनिया में तो बड़ा अकड़ के फिरता था, तेरे साथ क्या हुआ है? तो कहा कि मेरी हालत बहुत खराब है, मैं बहुत तकलीफ और मुसीबतों में गुजरता हूँ, मेरा कोई पुसा नहाल नहीं। एक बात है कि पीर के दिन मेरे सीधे हाथ की उंगली से जिसके इशारे से मैं मोहम्मद की पैदाइश की खुशी में वादी को आजाद किया था, ये उंगली में मीठी और ठंडी शरबत पैदा होती है और मैं जूस कर उसे पीकर आराम पा लेता। अल्लाह ताला का ये उसूल है काफिर की कोई नेकी कबूल नहीं होती, काफिर का हर अमल बर्बाद कर दिया जाता है, मगर हुजूर की पैदाइश की खुशी में अभी उसे नहीं मालूम कि नबी है या अल्लाह के महबूब है, ये कुछ नहीं, सिर्फ एक लड़का पैदा होने की खुशी में उसने एक बांदी आजाद किया। तो अल्लाह ताला उस काफिर को जहन्नम में नेमत अता करते हैं। हज़रत शेख मुहद्दिस अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस को बयान करते हुए ये वजाहत करते हैं, जब एक काफिर को इतनी नेमत अल्लाह देता है जो अल्लाह की सुन्नत के खिलाफ है, तो वो मोमिन जो इश्क रसूल हुब्बे रसूल में डूबा हुआ है, वो अगर कुछ खर्च करे या कुछ मेहनत करे या उस खुशी मनाए तो उसे क्या कुछ नहीं मिलेगा। हम में से जो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखते हैं, हुजूर हर एक को जानते हैं, हर एक को देखते हैं, ये नहीं समझना कि हम हुजूर से गायब हैं, हम नहीं देख सक रहे हैं, ये सही है, लेकिन हुजूर हमें बराबर देखते हैं। और हर मोमिन का दुरूद और सलाम हुजूर फरमाते हैं, जो मुझसे मोहब्बत करने वाले हैं उनके दुरूद और सलाम मैं खुद सुनता हूँ, जवाब देता हूँ। हुजूर को अपने हर मुहिब उम्मती की बेहतरीन पहचान, हर एक को हुजूर पहचानते, वैसे तो अपने चाहने वालों को तो खुसूसी तौर पर हुजूर की तवज्जो होती है। और जो हुजूर से मोहब्बत रखता है यकीनन वो अल्लाह हुजूर से क्यों मोहब्बत रखता है, हर सुन्नी मुसलमान ये दावा करता है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मोहब्बत सिर्फ दावा नहीं होता, मोहब्बत दिल में पैदा होती है। जब मोहब्बत होती है तो महबूब की हर पसंद अपनी पसंद हो जाती है, वो मोहब्बत है।
आज दावा कर रहे हैं कि रसूल की कोई पसंद आपको पसंद नहीं है, तो फिर ये कैसी मोहब्बत? हुजूर की दाढ़ी मुबारक को आपको पसंद है, जैसा भी साबिक मुकर्रर ने कहा। हुजूर के लिबास आपको पसंद नहीं, हुजूर के तौर तरीके आपको पसंद नहीं, हुजूर कभी उम्र में झूठ नहीं बोले, हमेशा सच्चे रहे, यहाँ तक कि आपके दुश्मन भी आपको सादिकुन जा अमीनुन जा असादिकुन कहते, जो आपसे सख्त तरीन दुश्मन दुश्मनी रखते हैं वो आपकी सच्चाई का इनकार कभी नहीं किया, आप हमेशा सच्चे रहते। तो हम मुहिब रसूल हैं, रसूल से मोहब्बत करते हैं, हमारी जुबान से भी कभी झूठ नहीं निकलना चाहिए, हमारी जुबान से किसी की गइबत किसी की बुराई नहीं निकलनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर वो सुन्नत, किसी भी सुन्नत को हकीर नहीं कम नहीं जानना, बल्कि हर सुन्नत को ये मेरे आका की सुन्नत है, मेरे हबीब की सुन्नत है। आजकल के नौजवानों पर तो बड़ी हैरत होती है, वो तरह तरह के दाढ़ियां, पहले हम दाढ़ी चेहरे पर दाढ़ी रखने यहां तक काटते थे, फिर पूरी दाढ़ी रखना शुरू करे, पहले तो पूरा मंडाते थे, फिर बीच में काटना शुरू करे, फिर पूरी रखना शुरू करे, तो ये सब खैरियतें क्यों बदल रही हैं? तो कोई उनका महबूब एक्टर ऐसा करता है तो उसकी पैरवी में ये भी वैसे करने लगते हैं। तो मोहब्बत की अलामत उनसे पूछो कम से कम, वो जब अपने एक्टर से मोहब्बत करते हैं तो उसके दाढ़ी उसकी सूरत उसका लिबास इख्तियार करते हैं। हम क्यों अपने हबीब के अपने प्यारे महबूब के सुन्नतों को हम क्यों नहीं कबूल करते, जबकि हमको अपने आका से आका के सामने पेश होना है। अकर में सबसे पहले हमको हुजूर की दीदार मिलती है, एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले के लिए यही खुशखबरी काफी है, मरते ही कब्र में रसूलुल्लाह की दीदार मिलेगी, बल्कि मरते हुए भी दीदार मिलेगी। ये दीदार रसूल की खातिर वो मौत को पसंद करने लगता है। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आखिरी वक्त है, सकरात की कैफियत में आप जो है हाथ पांव खींचना शुरू करे तकलीफ में, तो आपकी बीवी ने कहा वहां की आदत के मुताबिक, वाह मुसीबत आए मुसीबत। तो बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु आंखें खोल दी, कहा के बंदी अल्लाह की ऐसा मत बोल, बल्कि ये बोल वाह फरहता हाय खुशी, क्यों गदन अलका मुहम्मदन व अस्हाबहु, आने वाली साहत में मैं मेरे आका और उनके साहब से मिलने जा रहा हूँ। तो जो मोमिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखता है उसको ये एहसास करना चाहिए कि उसकी पूरी जिंदगी रसूलुल्लाह के तौर तरीके में ढल जाना चाहिए। जब हम सरकार के सामने पेश होंगे, सरकार के साथ पूरा फैसला, ये कैफियत हमारी नहीं होनी चाहिए। जिसको मौत का यकीन है, और कोई मौत पर तो यकीन रखता है, और मुसलमान मौत के बाद उठने पर यकीन रखता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश होने का यकीन रखता है, कब्र में जो सवाल होता है, बुखारी शरीफ की हदीस है कि कब्र में एक ही सवाल बुखारी शरीफ में बयान हुआ है, कब्र का सवाल में एक ही सवाल, हालांकि तीन सवाल दीगर किताबों दीगर हदीस से भी मिलता है। तो सवाल जो किया जाता है हरेक से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ फरिश्ते इशारा करके ये पूछते हैं, मा कुंत तकूलु लिहाज़ा रजुल लिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इस हस्ती के साथ हस्ती के ताल्लुक से जो मोहम्मद है इनके बारे में क्या तेरा अकीदा था, क्या तू बोलता था? तो जो सच्चा मोमिन है वो यकीन आपको फौरन पहचान लेगा और कहेगा ये तो मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरे आका है, मैंने इनकी पैरवी की है। दोस्तों सोचो, हमारे अंदर ये सूरत है क्या, हम पैरवी की है बोलने के लिए हमारे पास ये कैफियत है? एक है पैरवी, तो
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में जब हम जमा हैं तो हमको ये जायज़ा लेना है अपने अंदर कि जब कल कब्र में सरकार के सामने मैं पेश हो जाऊंगा तो सरकार कहीं मुझसे मुंह ना मोड़ लें, नाराजगी के साथ मुंह ना फेर लें, इससे बढ़कर अदाब क्या हो सकता है। तो हुजूर के सुन्नतों की जो पैरवी नहीं करता वह हकीकत में हुजूर से मोहब्बत करने वाला नहीं हो सकता। लोग ज़ाहिरी सुन्नतों की पैरवी करते हैं, बाद लोग जो मोहब्बत बिल्कुल भी नहीं रखते हुजूर से, बल्कि हुजूर को अपनी तरह ही यूं ही समझने वाले भी बड़ी सुन्नतों के पाबंद हो जाते हैं। लेकिन सुन्नतों के पाबंदी तो करते हैं लेकिन हुजूर से मोहब्बत नहीं रखते। सरकार के जमाने में, बल्कि सरकार के वफात के बाद भी एक तबका सहाबा के ही जमाने में खवारिज एक तबका पैदा हुआ, लंबी लंबी दाढ़ियां रख लेते हैं, घुटने के नीचे तक लुंगियां उठा लेते हैं और मिसवाक सुन्नतों की पाबंदी वगैरह। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ताल्लुक से फरमाई है, तीर से इस तरह बाहर हो जाएंगे जिस तरह तीर शिकार से निकल जाता है। तो उनके बेदीन होने, काफिर होने का हुजूर ने खुद इरशाद फरमाया और उनसे हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने बाबतदा जंग की। तो फकत सुन्नतों पर अमल करना ही काफी नहीं, लेकिन सुन्नतों पर अमल करना जरूरी भी है। उनकी तरह हमको नहीं बनना है, लेकिन हम हुजूर से, हुजूर की जात से मोहब्बत करते हुए, आपका हर दर्जा एहतराम करते हुए आपकी पैरवी करना हम पर लाज़िम है। अल्लाह ताला को हुजूर महबूब है, जो हुजूर की सूरत में सीरत में अल्लाह देखता है जिसको, अल्लाह उस बंदे से मोहब्बत करता है। कुरान है ये, फरमाते हैं कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, ए हबीब आप इन्हें बताइए अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो, अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने की उम्मीद और तमन्ना रखते हो तो ये करो, फत्तबिउनी मेरी पैरवी करो। तो तुम मेरी पैरवी करोगे तो होगा क्या, युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। तुम अल्लाह से मोहब्बत जो भी करते हो अपनी जगह, लेकिन अल्लाह खुद तुमसे मोहब्बत करेगा, अल्लाह के महबूब बन जाओ। तो महबूब खुदा बनने के लिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसंदीदा बनने के लिए और अल्लाह के पसंदीदा बनने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की पैरवी हम पर लाजमी। और मौत से पहले हमारा चेहरा, हमारी सूरत, हमारी सीरत, सब कुछ हुजूर के पैरवी में बन जाना चाहिए, क्योंकि कब्र में जब आपके सामने पेश होंगे तो यहूदियों की सूरत में या काफिरों की सीरत में, हमारा जाहिर तो मुनव्वर है, चेहरा है, दाढ़ी वाला है, जुब्बा है, कुब्बा है, सब है, लेकिन दिल गंदा है। तो ये दिल की गंदगी सबसे बदतरीन गंदगी है। तो हुजूर की पैरवी सिर्फ जिस्म से ही नहीं होती बल्कि कल्ब से भी हुजूर की पैरवी करना है। पूरे अखलाक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नमाज फर्ज नमाजों में कभी आपने कोई कमी नहीं की, बल्कि दुश्मनों से जिहाद, दुश्मन आपको जिहाद में मसरूफ रखने की वजह से एक नमाज जब आपकी कजा हुई तो आप उन दुश्मनों के खिलाफ बद्दुआ करते, हालांकि हुजूर की निशान ही नहीं बद्दुआ करने की, मगर इतनी तकलीफ हुई कि दुश्मनों ने आपको मसरूफ कर दिया कि एक नमाज छूट गई, असर की नमाज आपकी छूट गई। तो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला इनके कब्रों को आग से भर दे। तो हम रसूलुल्लाह के गुलाम होने, मोहब्बत करने का दावा करते हैं, हमें से अक्सर फजर की नमाज अदा करते, फजर की नमाज नहीं पढ़ते। मुसलमान है, नमाज न पढ़ना एक अजीब कैफियत है। अल्लाह ताला पर ईमान रखने वाला बंदा जो अल्लाह की नेमतों में सोता है, उसकी नेमतें खाता है, उसकी नेमतें पीता है,
उसके तमाम नेमतों से फायदा उठाता है और उसी की नाफरमानी करता है और अल्लाह को नाराज करके दुश्मन को खुश करते हैं, शैतान को खुश करते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान खुश होके फजर की नमाज कज़ा करने वाले के कान में पेशाब कर देता है। तो शैतान की पेशाब लेकर मूत लेकर उठते हैं तो कितना मनहूस उनका दिन गुजरता है। तो हम सुन्नियों में बीमारी है कि हम अमाल में हुज़ूर की पैरवी में बे इंतहा पीछे। अभी जैसे साहब ने कहा, शादी में जाते हैं तो यहूदियों के कपड़े पहन के जाते हैं, शर्म करनी चाहिए। यहूदियों हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत में तक यहूदियों की मुखालफत करने का हुक्म दिया। यहूदियां मुहर्रम के 10 तारीख को रोजा रहते थे तो हुज़ूर ने पूछा, तुम क्यों रोजा रहते हो? तो कहा कि उस दिन मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फिरौन के जुल्म से नजात दी, दरिया को में रास्ता बनाया, पूरे बनी इसराइल को नजात अता फरमाई, इस खुशी में हम रोजा रखते हैं। तो हुज़ूर ने फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम से तुमसे ज्यादा हम मुस्तहक हैं, आप अपने उम्मत को भी सहाबा को भी फरमाया हम भी रोजा रहेंगे। और हुज़ूर ने फरमाया, यहूदियों की तरह मत बनो, 2 रोजे रहो, 9 और 10 या 10 और 11 का रोजा रहो, सिर्फ 10 का रोजा मत रहो क्योंकि यहूदियां जैसे बन जाए। तो इबादत में तक यहूदियों की मिसल हो जाने को हुज़ूर ने मना फरमाया। और हम सूरत में, लिबास में, बल्कि घर के शादी तकरीबों में सब अंग्रेजों का फैशन अपनाते हैं। हम ये यहूदियों के तौर तरीके, और आजकल तो यहूदियों ने एक नया मुसलमानों को बर्बाद करने के लिए स्मार्टफोन हर एक को दे दिया। अब सबके हाथ में स्मार्टफोन है, उसमें उंगलियां लगाते बैठे रहता है रात रात भर। क्या है? बेहयाई के मनाजिर, नंगी औरतों की तस्वीरें, सूरतें देखते हुए उनके बहरहाल क्या क्या देखते हैं, पूरा हराम, आंखों की जिना हुजूर ने जो फरमाया। तो पूरा दिल काला करके रात के 1-2 बजे तक सोएंगे नहीं और फजर की नमाज फिर उल्टा कज़ा करते हैं। फिर दावा ये भी करते हैं, हम रसूलुल्लाह से मोहब्बत करते हैं। तो अगर हुब्बे रसूल आपके अंदर वाकई में है तो खुदारा अपनी जानों पर रहम करो। खाली ये दावे कब्र में हशर में काम आने वाले नहीं है। हम जब दावा करते हैं तो उसके मुताबिक हमें बनना चाहिए। ये सेलफोन, ये स्मार्टफोन के मनाजिर देखने की आदत बिल्कुल तर्क कर देनी चाहिए क्योंकि उसमें गुनाहें बढ़ जाते हैं। जब गुनाहें बढ़ेंगे, गुनाहों की हालत में आपका इंतकाल अगर हो जाए, खुदा ना करे, खुदा ना करे, उसको देखते देखते अचानक मौत आ गई तो गैप पूरे। तो बहरहाल इन चीजों से खुसूसन नौजवानों को एहतियात करनी चाहिए। कुरान की तिलावत तो नहीं करते, ये मोबाइल फोन में पड़े रहते हैं, कम से कम रोजाना 1 रुकू कुरान की तिलावत करते हैं, कुरान से ताल्लुक कायम रखते हैं और नमाजें 5 वक्ता 5 नमाजों की सही पाबंदी करते हैं, कुरान से अपने ताल्लुक को जोड़ कर रखते हैं और अल्लाह उसके रसूल के पसंदीदगियों को अपनी जिंदगी में अपनाते हैं, तो हम सूरत दिखाने के लायक रहें। तो ये तो एक गुफ्तगू थी जो हमारे लिए बेइंतहा जरूरी है। अब सबसे पहले अल्लाह ताला ने हुजूर का जो तारुफ, हुजूर की जो पहचान हमें अता फरमाई, हुजूर क्या है, हुजूर की जिंदगी क्या है, इसको जानना और पहचानना हम तमाम उम्मतियों के लिए लाजिम और जरूरी है। हम अपने आका को नहीं पहचानेंगे तो फिर कौन पहचानना है? जिनसे हमको यहाँ दुनिया में अल्लाह ताला ने आपके एहसानात से, अल्लाह के एहसानात और आपके जरिए जो अल्लाह ने हम पर एहसान किए हैं, इतना एहसान है कि उसका सही एहसास करने वाला जान से बढ़कर आपसे मोहब्बत किए बगैर नहीं रह सकता। हुजूर के जो एहसानात हैं, सहाबा किराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जो एहसान है कि सहाबा किराम को हुजूर के वास्ते से
अल्लाह ताला से ताल्लुक मिला, अल्लाह मिला को हुजूर के वसीले से उनको, पहले हुजूर से उनका वास्ता पड़ा, हुजूर की शख्सियत से मुतासिर होकर जब हुजूर के करीब हुए तो हुजूर के नजदीक होते ही उन हुजूर से उनको क्या मिला, अपना खुदा मिला, अपना रब मिल गया। अल्लाह से उनका ताल्लुक हुजूर के वसीले से क्या मिला, इस एहसान के शुक्र के तौर पर उन्होंने अपनी जान तक हुजूर पर कुर्बानी कर दी। मैदान जंग में हुजूर के आगे पीछे सहाबा ऐसे खड़ा हो जाते थे कि हुजूर की तरफ जो तीर आए वो अपने जिस्म पर रोक रहते, हुजूर को बचा लेते। हुजूर के वास्ते अपनी जाने देना उनको कोई तकलीफ दे नहीं होता था। अपनी औलाद को कुर्बान करना या माल खर्च करना, जो अपने से मुमकिन हो कुर्बानी देना हुजूर के नाम पर, ये उनको कभी भी बुरा नहीं लगता था, बल्कि हमेशा इसमें खुशी होती। आज हम आपके गुलाम हैं, हमारे अंदर आपके उसूलों को अपनाने का कोई रुझान ही नहीं रहा। जमाना जैसा जैसा हुजूर के जमाने से पीछे हटता जा रहा है, हम हुजूर की मोहब्बत से और आपके तरीकों से पीछे हटते जा रहे हैं। आज हम अल्लाह बोलते हैं, कलिमा पढ़ते हैं, इसका एहसान है। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान है कि आज हम कलिमा पढ़ने वाले हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये कलिमा हुजूर के वसीले से हमें मिला है। कलिमा मिलने का मतलब है कि जिसको जो कलिमे को पाया, कलिमे को समझा, दुनिया और आखिरत को पा लिया हो, अपने रब को पा लिया हो, कलिमे के वास्ते से उसका ताल्लुक अपने रब से गहरा हो जाता है, कायनात उसकी नजर से गिर जाती है, मखलूक से उसकी मोहब्बत और ताल्लुक खत्म हो जाती है, बल्कि उसका पूरा ताल्लुक अपने रब ताला से कायम हो जाता है। कलिमे का वो फैजान है, कलिमे का इल्म, अल्लाह का एहसान है, हमारे सिलसिले में इतनी तहकीक के साथ हमको अदा की जाती है कि कलिमे की तालीम सही मानों में जो हासिल करता है उसी आन वो अल्लाह वाला बन जाता है। तो ये अल्लाह वाला बनना हुजूर का सदका है और हुजूर के ही फैजान से हम अपने पीरों से, अपने शियोख से ये नेमत को हासिल करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का फैज होता है जो अपने इस उम्मत के औलिया उलमाए रब्बानीन के जरिए अल्लाह ताला हुजूर की नबुव्वत के फैजान को जारी किए हुए हैं। हुजूर का फैजान औलिया इकराम से जो हमको मिलता है वो हुजूर का ही फैजान होता है, इनका औलिया का अपने घर का कुछ नहीं होता। तो ये एहसान के हुजूर से हमको कलिमा मिला, अल्लाह मिला, इससे बढ़कर क्या होना चाहिए। और अगर कोई कलिमा सही समझता है तो उसको ये समझ में आता है कि हुजूर की वजह से ही मैं जिंदा हूँ, मैं सांसें ले रहा हूँ। तो हुजूर के सर पे वो किस तरह, अल्लाह ताला ने सबसे पहले हुजूर के नूर को पैदा करना, पूरी कायनात में सबसे पहले अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को पैदा फरमाया। अव्वलीन मखलूक, सबसे पहली मखलूक अल्लाह की हमारे आका के नूर है। फिर अल्लाह ताला ने उस नूर को, हदीस शरीफ में अशरफ अली थानवी जो अपनी किताब नशरुद्दीन, जो उनकी किताब है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर, वो किताब को शुरू करते हैं इसी हदीस से। वो अगर ये हदीस हम बयान करें तो लोगों को वो मौजू है क्या है कुछ ना कुछ बोलने का मौका मिलता, लेकिन जो जिन जिनको वो अपने इमाम मानते हैं उनके उनके किताब में ये हदीस मनकूल है कि वो नकल करते हैं कि हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर से सवाल किया, ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला ने सबसे पहले कौन सी मखलूक पैदा की। तो हुजूर ने फरमाया, ए जाबिर, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, अल्लाह ताला ने सबसे पहले तेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया। जब तक चाहा अल्लाह ने उस नूर को अपने आगे रखा,
وہ نور اللہ کی تسبیح میں، تقدیس میں، عبادتوں میں مصروف اور منہمک رہی. پھر جب اللہ تعالیٰ نے ماں بقی مخلوق کو بھی ظہور میں لانا چاہا، یہ کائنات کو اللہ پیدا کرنا چاہا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اپنے کمالات ظاہر کرنا تھا، اپنی خوبیوں کو ظاہر کرنا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس نور محمدی کو چار حصوں میں تقسیم کیا. ایک حصے سے اللہ نے عرش بنایا. تو عرش سے بھی پہلے اللہ تعالیٰ کا مقام عرش ہوتا ہے، تو عرش کو بھی، عرش سے بھی پہلے اللہ تعالیٰ حضور کے نور کو پیدا فرمائے، اور حضور کے نور کے ایک حصے سے عرش بنی ہے، اور ایک حصے سے لوح جس میں پوری کائنات کے تمام احوال درج ہے، تو لوح بنایا، لوح کہتے ہیں تختے کو. پھر ایک حصے سے قلم بنایا جس پر لکھا، لکھنا ہے، اور چوتھے حصے سے ماں بقی پوری کائنات کو بنایا. وہ حدیث، ایک لمبی تفسیری حدیث ہے. بہرحال یہ پوری مخلوق حضور کے نور سے بنے ہیں، تو ہم کو اللہ تعالی، ہم کو بلکہ پوری کائنات کو حضور کے نور سے پیدا کی ہے. تو ہم جو ہیں حضور کے نور سے ہیں، ہم خود سے نہیں ہیں. تو اگر کوئی یہ احساس کرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے بنا ہوں، میرے آقا کے نور سے میرا تعلق ہے، تو کتنی بڑی خوشی کی بات ہے اس کے لیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آقا دو جہاں کے نور سے ہیں. تو ہمارا نمود، ہم جو ہیں وہ حضور سے ہیں. تو ہم ہر لمحہ جو موجود ہیں، جو سانسیں لیتے ہیں، حضور کے صدقے سے. ہم ہی کیا پوری کائنات. انبیاء علیہ السلام سب تمام کے تمام حضور کے نور سے ہیں. اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اس کو ایک اشارے سے یوں فرمایا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اے حبیب آپ کو ہم نے نہیں بھیجا مگر اس طرح بھیجا ہے کہ سارے عالم کے لیے آپ رحمت ہیں. تو اللہ کی رحمت سے کائنات ہے. کائنات جو ہیں وہ اللہ کی رحمت سے. اگر اللہ کی رحمت نہیں ہوتی تو کائنات کا کوئی ذرہ بھی نمود میں نہیں رہتا. رحمت الہی سے تو کائنات ہے، اور وہ رحمت حضور ہیں. قرآن کہتا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالی سارے عالم کا رب ہے. اور جن جن چیزوں کے اللہ رب ہے، ان تمام چیزوں کے حضور رحمت ہے. اللہ ایسا بنایا. آپ اللہ کی جانب سے، اللہ کے بنانے سے کائنات کی رحمت ہیں. آپ سے اللہ نے کائنات کو قائم کیا ہے. کائنات میں ہر ذرے کو جو کچھ ملتا ہے وہ آپ کے صدقے میں ملتا ہے، آپ کے طفیل میں ملتا ہے. تو ہم جو کچھ بھی پاتے ہیں دنیا میں ہو یا آخرت میں، جو جو ایمانی خوبیاں ہمارے اندر ہیں، اگر موجود ہیں، تو وہ سب صدقہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس حقیقت کو پانے والا حضور سے میری جان ہے. آپ کو چاہنے والے، جان عالم، عالم کا جان کہتے ہیں، عالم کی جان، یعنی عالم جس سے ہے وہ حضور ہے. اور حضور کی پہچان اللہ جو کراتا ہے، حضور کے امتی بھی حضور کی تاریخ لکھے ہیں، بہت سی کتابیں تاریخ کی ہیں جو حضور کی زندگی پر محیط ہے. حتیٰ کہ پوری کائنات میں کسی بھی انسان کی ایسی تاریخ کبھی نہیں لکھی گئی جیسے حضور کی تاریخ لکھی گئی ہے. کہ حضور کی تاریخ کی یہ خصوصیت ہے کہ حضور کی زندگی کا ہر پہلو تاریخوں میں درج ہے، حدیث کی کتابوں میں محفوظ ہے ہر پہلو. حتیٰ کہ آپ تھوکتے کیسا تھے وہ تک بیان ہے، آپ پیشاب مبارک کیسا کرتے تھے، آپ کے حضرے مبارک کیا ہوتا تھا، کسی کو نظر آیا نہیں،
तारीख किताबों में है, हदीस की किताबों में है, आपका फुजला जमीन फौरन निकल जाता था। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती है, अल्लाह के रसूल मैं आपके पीछे जरूरत को जाता हूँ लेकिन आपका फुजला कहीं दिखता नहीं है। तो कहा कि आयशा मेरा फुजला जमीन निकल जाता है, किसी को दिखने ही नहीं देता। तो ये तक हदीसों में थूकते के साथ है, सोते के साथ है, बीवियों से कैसे आपके रवाबित थे, बच्चों से कैसे मामला थे, दूसरों से कैसा रब्त था, तमाम के तमाम मुहद्दिसीन और मुहद्दिसीन ने जमा किए हैं, जो कायनात में किसी शख्स की ऐसी जमा नहीं हुई। ये खुद आपका बहुत बड़ा मुजीजा है। ये इसलिए भी है कि आप हम उम्मत हम गुलामों के लिए नमूना है। अल्लाह ताला ने आपको नमूना बनाया है और अल्लाह का यह हुक्म है मेरे हबीब के तुम नमूना बनो, मेरे हबीब जैसे बन के मुझे दिखाओ। तो अपने हबीब को जाहिर और बातिन अल्लाह ताला इस कदर मनव्वर किया है कि पूरी कायनात के लिए आप अल्लाह के जानिब से नमूना है। वलकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बेहतरीन नमूना है। ये उसके लिए लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर, जो अल्लाह से मुलाकात की उम्मीद रखता है और कयामत में कामयाबी की जो उम्मीद रखता है, उसके लिए मेरे हबीब में बेहतरीन नमूना है। उनकी सीरत को, उनकी सूरत को, उनके लिबास को, उनके तमाम तरीकों को अपनाए रहो, उन्हीं के सुन्नतों पर कायम रहो। जब भी तुम अल्लाह ताला हमको हर आन देखता है, हम उसके कदमों में सजदा करते हैं, लेकिन हमारा चेहरा यहूदियों का, हमारा लिबास यहूदियों का। आजकल पोटे पैंट जो पहनते हैं कमर तक, चड्डी ऊपर, पैंट नीचे चड्डी ऊपर, ये कहां से, ये बेहयाई कहां से निकला है? कैसे गवारा कर लेते हैं ये चड्डी दिखाना, कोई शराफत है? ना हौला वला कुव्वत, ऐसे कपड़े पहन के बाहर निकलते हैं और अपने आप को दुरुमखा समझते हैं, कमाल है। तो हमको ऐसे तमाम तरीके खुद अपने लिए भी छोड़ देना चाहिए, अपने घर वालों के लिए, अपने बच्चियों के लिए, बच्चों के लिए, सबको हुजूर के तौर तरीकों पर कायम रखना चाहिए, ताकि जब हम हुजूर से मिलेंगे, इस वक्त भी हमको हुजूर देख रहे हैं, मैं नहीं कहता, फाजले बरेलवी, तमाम बरेलविया और निजामी, इन सबका यही इत्तेफाक है कि हुजूर हाजिर भी हैं, नाजिर भी है। नहीं शाहिदन, इन्ना अरसलना का शाहिदन, ए हबीब हमने आपको पूरी उम्मत पूरे तमाम लोगों का गवाह बनाया है। तो गवाह कौन होता है? जो देखने वाला होता है। तो उम्मत के तमाम अमाल हुजूर देखते हैं, अल्लाह भी देखता है, हुजूर भी देखते हैं। तो हमारे आका हमको देखते हैं, देखते रहते हैं, हमेशा हम अल्लाह की भी निगाह में है और अपने आका के भी निगाह में है। तो हमें चाहिए हम अल्लाह के, अपने रब के और अपने रसूल के पसंदीदा तौर तरीकों पर कायम रहें। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पहचान हमको हासिल हमको करना चाहिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में ये पूरी कायनात है, और अपने लिए भी ये महसूस करना चाहिए कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह के नूर से ही हूँ। तो गोया रसूलुल्लाह खुद हमारे अंदर है। कुरान कहता है वअलमू, जान लो, अन्न फीकुम रसूलुल्लाह, तुम में अल्लाह के रसूल है। अगर अल्लाह ये फरमाता, अल्लाह को तो अरबी आती है ना, वअलमू अन्न बैना अज़ुहुरिकुम रसूलुल्लाह, तुम्हारे दरमियान अल्लाह के रसूल। जैसे हम लोग ये उलमा समझते हैं कि ये सहाबा के ताल्लुक से कहा गया कि सहाबा के बीच में अल्लाह के रसूल थे, तो कुरान की एक आयत हमारे लिए तो बरसात होगी, वो हमारे को नहीं है। वो सरकार के हयात के बाद वो आयत उम्मत के लिए खत्म कर दी गई। ऐसा है, ऐसा किसी आयत को कोई भी नहीं मानता, बल्कि कुरान की हर आयत ता कयामत सबके लिए है।
तो ये मालूम अन्न फीकुम रसूलों का अगर बीच में दरमियान में रसूल होने की तज़किरा है तो फिर हमारों क्या है? तो हुजूर हमारे अंदर हैं, वो कैसे हैं? अभी मैंने कहा कि मैं अभी अर्ज किया कि हुजूर के नूर से जब हम हैं तो जाहिर है हमारे अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं। अब वो आपका इदराक और एहसास हम कैसे कर सकते हैं, ये तो अल्लाह वालों से जुड़ के हासिल करना पड़ता है। आपकी पहचान, आपको देखना नसीब हो जाए, आप नमाज में अल्लाह ताला हर नमाज में हर मुसलमान चाहे वो कैसा अकीदा रखने वाला हो अत्तहियात में ये करता ये कहता है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, अस्सलामु अलन नबी नहीं है, सलाम नबी पर सलामती हो, अस्सलामु अलैका आप पर सलामती हो ए नबी। तो ये आप पर ए नबी सलामती हो किससे कहा जा सकता है? जो आपके सामने है, जो आपके अंदर है, जो आपके सामने है, उन्हीं से तो ऐसा कहा जा सकता है ना। तो ये हर नमाजी पढ़ता है लेकिन जानता नहीं है मेरे सामने आका है, मेरे अंदर मेरे आका है। तो जो अपने अंदर अपने आका को अपने रब को पाता है वो कैसे अल्लाह का नाफरमान रह सकता है, कैसे अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से दूर हो सकता है? तो ये जानना है पहचान कहा अल्लाह ने, जानो इस हकीकत को, जानो इल्म हासिल करो इसका। जैसे कलिमे के ताल्लुक से भी फरमाया वालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह को जानो यानी उसका इल्म हासिल करो। खाली पढ़कर मत गुजर जाओ, तर्जुमा करके मत आगे बढ़ जाओ, बल्कि उसको जानो, उसको सीखो। तो ला इलाहा इल्लल्लाह को सीखेंगे, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को सीखेंगे तो अल्लाह और उसके रसूल आपके नजरों में आपके मुशाहदे में आ जाए, आपके बातिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुनव्वर आपको नजर आएगा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान अल्लाह ताला, आप बशर हैं, इंसान हैं, इसलिए तो इंसान को फजीलत, आपके इंसान होने बशर होने का कोई इनकार नहीं करता, लेकिन आप ऐसे बशर हैं आपकी बशरियत नूर से है, हम सबकी बशरियत की जैसे नहीं है। हम सबकी बशरियत मिट्टी से है, मिट्टी से हम पैदा हो गए, मगर हुजूर की बशरियत नूर से है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो तारुफ किया, पहचान दिया, कद जाअकुम, यकीनन तुम्हारे पास आया है नूरुन, नूर आया है, कद जाअकुम मिनल्लाही, यकीनन तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से नूर आया है, वो किताब मुबीन और किताब खुली किताब आई। तो नूर का मतलब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह नूर फरमाता है और फिर फरमाता है यहदी बिहिल्लाहु, अल्लाह ताला उस नूर के जरिए और इस किताब के जरिए हिदायत देता है, रहनुमाई करता है, बल्कि पहुंचा देता है सुबुल सलाम, यहदी बिहिल्लाहु सुबुल सलाम, सलाम के कई रास्तों की तरफ। सलाम कौन है? اللهم انت السلام, ऐ अल्लाह, ये हुजूर का फरमान, ऐ अल्लाह तू सलाम। साहबा मुझे सुबह अल्लाह पर भी हम सलाम पढ़ना क्या, तो हुजूर ने फरमाया अल्लाह खुद सलाम है, तुम क्या पढ़ते? तो अल्लाह ताला खुद सलाम है, समझे? तो सलाम का फहम क्या है, सलाम किसको बोलते हुए मौजू अपनी जगह। तो अल्लाह ताला फरमाता है सलाम की तरफ, सलाम के कई रास्तों की तरफ अल्लाह हिदायत करता है इस नूर के वसीले से, इस किताब मुबीन के वसीले से, और उनको जुल्मात से नूर की तरफ निकालता है। कितने खुशखबरियां हुजूर के जरिए से हमको क्या क्या नहीं मिलते हैं। एक तो सलाम जो अल्लाह है, अल्लाह से करीब होने के कई रास्ते मिल जाते हैं, रास्ते कई हैं, राह शरीयत है, राह तरीकत है, राह हकीकत है, राह मारिफत है, फिर राह तौहीद, ये सब रास्ते हैं।
ये सब अल्लाह तक पहुंचने के, सलाम तक पहुंचने के रास्ते हैं। तो अल्लाह खुद सलाम है, जन्नत भी दारुस्सलाम है, सलाम का घर, ऐसा घर जिससे तुम सलाम से करीब हो जाओगे, सलाम से वासिल हो जाओगे और तुम खुद सलाम रहो। बहरहाल ये सारे हकायक हैं, अल्लाह ताला हमको समझने सीखने की तौफीक अता फरमाए। तो बहरहाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर हैं मगर अल्लाह नहीं। बाद लोग हुजूर को अल्लाह है बोल के कह रहे, ये भी जहालत है, ये भी कुफ्र है। या इलाहा इल्लल्लाह एक कलिमा है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दूसरा कलिमा है। तो अल्लाह भी हक है, बरहक है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी बरहक है। अल्लाह मुरसिल है, भेजने वाले, खालिक हैं, पैदा करने वाले, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मखलूक हैं, उसके बंदे हैं, उसके रसूल हैं, उसके नूर हैं। समझे नहीं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के मखलूक हैं, खालिक खुद नहीं है। इसलिए तो मोहम्मद रसूलुल्लाह को पहचानना बहुत मुश्किल है। अल्लाह की पहचान फिर भी जरा आसान है, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह की पहचान जरा ज्यादा मुश्किल है। इसलिए कि इधर बंदों में भी हैं आप, उधर हक से भी वासिल हैं, इधर बंदों में भी शामिल हैं। एक तरफ आपके दंदाने मुबारक भी शहीद होते हैं और दूसरी तरफ आपके तमाम बशरी लवाजिमात भी हैं, फिर बशरियत के सिवा भी आप बहुत कुछ हैं। हमारे आपके थूक अगर किसी को लगाए कोई बीमार हो तो शिफा होती क्या? मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थूक है मुबारक, दुआब है मुबारक, हर मर्ज की शिफा होती। एक जंग में एक सहाबी की आंख में तीर दाखिल हो गई, आंख बाहर निकल गया, लटक गया। वो सहाबी वो आंख को अपने हाथ में लेकर सरकार के पास आए, यार सुबह मेरी आंख बाहर आ गई। सरकार ने अपना दुआब मुबारक लगाकर उसको लगा दिया। वो सहाबी कहते पहले ज्यादा रोशन था या बाद में ज्यादा रोशन था ये मुझे पता नहीं चला। सारी तकलीफों को दूर करने का इलाज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआब मुबारक को, आपके पसीने मुबारक। हमारे आपके हमारे पसीना कैसा होता, कैसी कुआत थी, दो दिन पानी नहीं नहाया तो कोई शरीर नहीं आता। मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीने मुबारक मिश्क व अंबर से ज्यादा खुशबूदार होती। सहाबा में बाद सहाबियात हुजूर के पसीने जो कतरे टपकते उसको किशीशों में जमा करते थे। हुजूर कुछ इसका क्या करते, या रसूलल्लाह हम अपनी इत्र में मिलाते ताकि दुल्हनों को लगाए। तो हुजूर के पेशाब पे है पसीने मुबारक मिश्क से ज्यादा खुशबूदार, हुजूर का पेशाब मुबारक पाक, हुजूर का और पखाने मुबारक भी पाक हैं। हमारे जैसा कुछ भी नहीं है हुजूर में, हुजूर हम सबसे बुलंद हैं, बाला हैं, मगर फिर हमारी तरह भी। यही तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानना बड़ा दुश्वार है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करने वाला क्या बयान करता, अल्लाह ताला इतना बयान करता है कुरान मजीद में अल्लाह के औसाफ, अपने हबीब के औसाफ। खालिक जिसने पैदा किया वो खुद अपने महबूब पर आशिक है, उसकी तारीफ में रब्बुल इहसान है। तो हम क्या तारीफ कर सकते, बस अल्लाह ने जो तारीफ फरमाया है उसी अल्फाज को दोहरा के हम अपने दिल के सुकून हासिल कर लेते, उसके सिवा हमारे पास कुछ भी नहीं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमको जो निस्बत मिली है इसका फैजान क्या है, ये तो आपको कयामत में समझ आएगा। जब चेहरे पर कफन आएगा, आप हुजूर की पैरवी में हुजूर की मोहब्बत में इस आलम से चले गए तो क्या क्या कुछ मिलेगा, किसी और उम्मत को नहीं मिलता जो आपको मिलेगा। सारी उम्मत के लिए, सारी उम्मत जो नाफरमान रही अंबिया के, वो अल्लाह के सामने बोलेंगे कि अल्लाह हमारे पास कोई तेरा डर सुनाने वाला नहीं आया, हमको कुछ भी मालूम नहीं था। इसलिए हमारी गुमराही जो है वो नादानी की वजह से, तो अल्लाह ताला वो उनके रसूलों को सबको बुलाएगा, क्योंकि कयामत में फैसले का दिन है, अल्लाह ताला जज है और यहाँ फैसला होना है। तो ये सारी उम्मत हमारे पास कोई नहीं आया,
तो अल्लाह ताला अंबिया को बुलाएंगे, मैं तुमको भेजा था इनकी तरफ, तुमने इनको नहीं सुनाया। तो अंबिया बोले परवरदिगार हमने इनको सब कुछ सुनाया लेकिन ये हमारी बातों को कबूल नहीं किए, इनकार किए। तो अब अल्लाह ताला पूछेंगे तुम्हारे पास गवाही क्या है, तुम्हारे ऊपर गवाह को तुम पेश करे थे, बोले थे, ये लोग इनकार कर रहे हैं, तो कुछ गवाह लाओ। तो अंबिया बोलेंगे क्या अल्लाह हमारे गवाह नबी आखिर जमान की उम्मत, यानी उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह को अंबिया अपनी गवाही के तौर पर पेश करे, कितना बड़ा एजाज है। وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ شُهَدَاءَ इसी तरह हमने तुमको गवाह बनाया है, इस उम्मत को गवाह बनाया है। جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا तुमको दरमियानी उम्मत बनाया है, لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ तमाम उम्मतों पर, उम्मतों के खिलाफ उनके नबियों के मुवाफकत में तुम गवाह बन जाओ। तो ये उम्मत मोहम्मदिया को अल्लाह पूछेंगे क्या तुम सब गवाही देते हैं नबियों पर, ये उम्मत करे बेशक मालिक ये सब अंबिया तबलीग किए हैं। तो ये उम्मत बोलेगी ये लोग तो बाद में आए, इनको क्या मालूम हमारा जमाना। तो फिर अल्लाह ये उम्मत को पूछेंगे कि तुम कैसा गवाही दे रहे हो, तो ये उम्मत बोलेगी हमको हमारे आका ने बताया, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया है, तो हुजूर को हम पर अल्लाह गवाह बना देगा। ये कुरान है, तो कितना बड़ा एजाज हशर के दिन इस उम्मत को मिलने वाला है। अगर हम इस उम्मत से बाहर हो गए अपने करतूतों की वजह से, अपने अमाल की वजह से इस उम्मत से हम अगर खारिज हो गए मरने से पहले, तो कितनी बुरी बात, कितने एजाजात से हम महरूम होते हैं। इस उम्मत को यह फजीलत है, ये उम्मत एक नेकी करती है अल्लाह इस एक नेकी को 10 गुना लिखता है। किसी और उम्मत को ऐसा नहीं था, एक नमाज पढ़े तो एक ही नमाज लिखा जाता था, एक नेकी करे तो एक ही नेकी लिखी जाती थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम यही फरमाते हैं लैस लिल इंसान इल्ला मा सआ, तो साबिका अंबिया को जितना करते उतना, मगर ये हबीब की उम्मत को हर नेकी 10 गुना, किसी को 70 गुना, किसी को 700 गुना, किसी को और बढ़कर भी, अल्लाह ताला कई गुना बढ़ा कर लिखते हैं, जबकि गुना सिर्फ एक ही लिखा जाता है। तो ये हमारे आका का सदका है। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में हम क्या से क्या है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह फरमाते हैं मूसा अपनी उम्मत में ऐलान करो, जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत जन्नत में दाखिल नहीं होगी तो तमाम उम्मत पर जहन्नत जन्नत हराम है। मूसा अलैहिस्सलाम हैरत में आ गए, मौला ये कैसा मामला है, आखिर में आने वाली उम्मत सबसे पहले जन्नत में जाएगी, तो अल्लाह मुझे उस उम्मत का नबी बना दे। तो अल्लाह ने फरमाया मूसा ये कैसे हो सकता है, मैं उम्मत से ही नबी को उठाता हूँ, तुम एक अलग जमाने के हो और एक अलग जमाने के हैं, तुम उनके नबी को नहीं हो सकते। तो अल्लाह ताला से मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह मैं नबी नहीं हो सकता, तो फिर मुझे उस नबी का एक उम्मत ही बना दो। तो अंबिया तमन्ना करते थे इस उम्मत एक सरकार के उम्मत ही होने का, समझे नहीं। तो ऐसी खुश नसीबी हमको मुफ्त में मिली, तो हम मोहम्मद रसूलुल्लाह के उम्मत हैं, ये महज अल्लाह का फजल है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है, हमारी किसी अमल की वजह से नहीं है, ये सब फजीलत है। मगर इन फजीलतों के हमको अपने आप को मुस्तहक बनाना हो। जब एक बड़ा ओहदा किसी को दिया जाता है, वो ओहदे के मुताबिक अपनी काबिलियत जताना जरूरी होता है। अगर तुम्हें से किसी को कलेक्टर बना दी गवर्नमेंट, तो कलेक्टर जैसी सलाहियत अगर तुम्हें नहीं है तो दूसरे दिन हटा देते, बर्खास्त कर देते तुम्हारे को। तो कोई बड़ा ओहदा जब किसी को दिया जाता है तो वो ओहदे के लायक अपने को साबित भी करना पड़ता है। तो हमको क्या करना पड़ता है, सिर्फ सरकार की पैरवी करना, सरकार के अहमाल अहवाल
आपके तौर तरीक सब हम कबूल करना। आप अपने बीवियों के साथ कैसे अखलाक रखते थे वही अखलाक तुम अपने बीवियों के साथ रखना। आप अपने तौर तरीके दीगर लोगों के मुसलमानों के साथ कैसा रखते थे वही कैफियत हम सब की करना। और हर किस्म की गुनाह से बचे रहना, नमाज रोजे हज जकात वगैरह की सही पाबंदी करना। जिसके पास भी माल जमा होता है, पैसे जो लोग जमा करते हैं, थोड़ा थोड़ा जो जमा करते जाते हैं, तो अगर 32,000 चांदी के जकात का जो निशाब है 32,000 के आसपास किसी के पास रकम जमा हो गया, उस पर एक साल अगर गुजर गया, एक साल तक 32,000 आपके पास रहे, उससे ज्यादा रहे, तो जकात निकालना फर्ज हो जाता है। तो अगर जकात आप नहीं निकालेंगे अल्लाह के पास सख्त तरीन अजाब से दो चार, वो पूरी माल जो भी रुपया जमा हुआ उसको सोने उसको सांप बनाकर गले में डाल दिया जाएगा कयामत के दिन जहन्नम की आग से। अल्लाह हम सबकी हिफाजत। तो जो जो लोग भी पैसे जमा करते हैं, जमा करना कोई बुरी बात नहीं है, हराम रोजगार है, आपके पास पैसे आता है तो ठीक है, हज को जाने के लिए, उम्र को जाने के लिए, इस नीयत से या बहरहाल कुछ ना कुछ नीयत से अपने पास जो भी पैसा मिलता है सरमाया मिलता है लोग जमा करते जाते हैं, तो जमा करो बुरा नहीं है। लेकिन 32,000 या उससे आसपास रकम जमा हुए उस तारीख से एक साल तक आपके पास इतनी रकम रही या उससे ज्यादा, तो जितना हुआ साल के आखिर में जितना आपके पास है उतने का 25% जकात निकालना है। समझ में आ रही बात? हर पैसे जोड़ने वाले अच्छी तरह सुन लो। तो वो जकात ने हमारे पास हिसाब नहीं, हम क्या गरीब है, तुम कहाँ के गरीब है, चांदी का हिसाब तो तुम्हारे पास है, जकात तो निकालना है। तो जकात नमाज के बाद अव्वलीन फर्ज है। जकात के मुखालिफ के खिलाफ सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जिहाद की है। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने एतराज किया, ऐ खलीफतुज़्ज़ुला मुसलमानों के खिलाफ जिहाद करते हैं, कहा कि नमाज जैसा फर्ज है जकात भी वैसा ही फर्ज है, अगर किसी ने उसका इनकार करेगा तो मैं उससे जिहाद करूंगा। तो फिर तुम फारूक फरमाते हैं अल्लाह ने सिद्दीक का सीना खोल दिया। तो इसलिए पैसे जमा करने वाले अच्छी तरह याद रखना ये मसला, क्योंकि बात बीच में आई। बहरहाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों की पैरवी करना, हुजूर से जान से बढ़कर, क्योंकि हमारी जान खुद है हुजूर से, अल्लाह ने हमारी जानें बनाई है हुजूर के ही नूर से। अब उसकी तफसीला कैसा है क्या है वो आप अपने पीरों से सीखो, उसको हासिल करो। इदराक कैसा कर सकते हैं रसूलुल्लाह को हम अपने में कैसा पा सकते हैं। नमाज में इमाम अज़्ज़ाली रहमतुल्लाह अलैहि में लिखते हैं जब अस्सलामु अलैका जब तुम पढ़ोगे तो अपने आप को हुजूर के सामने अपने यानी मतलब हुजूर को अपने सामने पाकर हुजूर को सलाम कहो। तुम ऐसा सलाम कहो जैसे सामने वाले को सलाम कर, क्योंकि हुजूर खुद तुम्हारे सामने है, तुम्हारे अंदर है। कुरान में किसी भी घर में दाखिल हो तो सलाम करो, सलाम करने का हुक्म दिया है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम जब किसी खाली घर में दाखिल हो वहां कोई भी नहीं है तो मेरे ऊपर सलाम करो। तो क्या मतलब हुआ? शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी इसकी तशरीह में लिखते हैं हर मोमिन के घर में हुजूर पाक मौजूद हैं, मस्जिद में भी अच्छे जगहों पर भी सब हुजूर मौजूद हैं। वो कैसा मौजूद है वो एक अलग फन है, लेकिन मौजूद है इसका तो पता कुरान हदीस से मिलता है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला अपने अल्लाह तो हर जगह ही है, अल्लाह से ही तो सब कुछ है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अपना ही मजहर बनाया हुआ है। अल्लाह जाहिर है, हुजूर मजहर है। अब ये फहम अल्लाह ताला आप हमको अता करे कैसे मजहर है कैसे जाहिर है, समझे नहीं? तो जहां जहां अल्लाह जाहिर है वहां वहां हुजूर अल्लाह के मजहर है। दरअसल एक इशारा है
जिसको फहम मिलता है, फहम जिसको हासिल है वो इधरा कर सकता है। अल्लाह ताला हम सबका सीना खोल दे, शरह सदर फरमाए, हुजूर को सही माने में पहचानने की हमें सलाहियत मिल जाए। तो ईमान सच्चा रहा, हुजूर से मोहब्बत सही रही, आपकी पैरवी सही रहा, तो कब्र में आपकी पहचान हमको मिल जाएगी, कब्र में आपकी सूरत हम पहचान लेंगे। वरना मुनाफिक है, ईमान सही नहीं है, अमाल सही नहीं है, आपसे मोहब्बत नहीं, वापस नहीं, कुछ नहीं, बस बराए नाम, तो ये बराए नाम कुछ भी चलने वाला नहीं। तो वो मुनाफिक ये कहेगा, ये जो कुछ बोलते थे इनके लिए मैं भी वही बोलता था, मेरे को नहीं मालूम, लादरी बोलेगा अल्लाह मतलब। तो ऐसे बोलने वालों में हमको शामिल नहीं होना, अपने आका को पहचान सकना, अपने आका को सूरत दिखा सकना। ऐसा ना हो आका तो सामने आए, हम अपनी सूरत दिखाने के लायक नहीं रहे, हम खुद अपना मुंह छुपा लिए, तो क्या हासिल है। तो ये हम ये अंग्रेजों के यहूदियों के तौर तरीके क्यों उसको क्यों पसंद करने लगे समझ में नहीं आता। ये शैतान हमारे अंदर एक बीमारी डाल दिया। तो हमको किसी की परवाह नहीं करना चाहिए। और ये जमाना सुन्नतों के खिलाफ लोग, आप सुन्नत पर अमल हो बड़े अल्लाह वाला बन गए, तुम दाढ़ी रख के भी झूठ बोलते हैं। दाढ़ी रख के तो झूठ नहीं बोलना, ठीक है, झूठ तो बहरहाल नहीं बोलना है, दाढ़ी रखो या ना रखो। अब दाढ़ी वाला अगर झूठ बोला तो बड़ा इल्जाम हो जाता है, दाढ़ी रख के झूठ बोलते हैं। अरे झूठ बोलने और दाढ़ी रखने से क्या रिश्ता है, ये दोनों को कैसा मिला दिया तुमने, लोग बना लिए होता हमको अभी झूठ बोलना है, इसलिए हम दाढ़ी नहीं रखते। ये मसला है, अभी हमको बटनेबाजियां करना है, बेईमानियां करना है, इसलिए हम दाढ़ी नहीं रखते। अल्लाह महफूज रखे, अगर इसी हाल में मर गए तो बड़े बहुत बुरी मौत मर जाओ। ईमान के साथ मरना है, हुब्बे रसूल हुब्बे अहले बैत के साथ मरना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, आपके अहले बैत से मोहब्बत, आपके सहाबा से मोहब्बत, अल्लाह के महबूबीन से मोहब्बत, ये सब अलामत है अल्लाह की मोहब्बत का। बंदे को जब अल्लाह से अपना रब प्यारा है, जिसके करम से सांसें ले रहा है, जो आपको हर लम्हा सांस दे रहा है, हयात दे रहा है, हम सब उसका खाते हैं, अल्लाह के ही खाते हैं, उसी का पीते हैं, उसी की चीज, हवा उसकी है, पानी उसकी है, हाग उसकी है, सब उसकी चीज है, हम जो जो चीजें इस्तेमाल सब अल्लाह की। तो अल्लाह की खाते हैं, अल्लाह की पीते हैं, अल्लाह के सांस हवा से सांस लेते हैं, अल्लाह की हयात से जीते हैं, और फिर उसी खुदा की नाफरमानी भी करते हैं, कितनी बुरी बात है। जिसके कर्म से एहसानों में जी रहे हो उसकी नाफरमानी करते हैं, और नाफरमानी अल्लाह की करके खुश किसको करते हैं, शैतान को खुश करते हैं। शैतान आकर तुम्हारा क्या लगता है, तुम्हारे खानदान का है, चचा है, ताया है, अगर है कौन, क्यों उसको खुश करने के पीछे पड़े हुए हो। कयामत के रोज लम्मा कुदयल्लमु, जब फैसला हो जाएगा तो शैतान लोग बोलेंगे, अल्लाह परवरदिगार ये शैतान मर्दूद हमको हलाक किया है, इसने हमको गुमराह किया है। तो शैतान ये बोलेगा, मैं तुमसे झूठे वादे किया, लेकिन मैं उसके खिलाफ, क्योंकि जो वादे किए मैं उसको पूरा नहीं कर सकता। अल्लाह ने तुमसे सच्चा वादा किया था, लेकिन तुमने उसकी मुखालफत की, लिहाजा अब तुम मेरे नाम पर मत आओ, मैं तुम्हारे नाम पर भी नहीं आता। तुम्हारा मेरा कोई ताल्लुक नहीं, शैतान अलग हो जाएगा, एकदम मर जाएगा। क्या मैं तुमको खींच के इसके गुनाहों की तरफ ले गया था क्या, मैं खाली बोला दिल में, मेरी किसी को सुनना था, जितने अंबिया बोले औलिया बोले किसी की नहीं सुन के, मेरी ही सुनना था तुम्हारे। लोग उंगलियां का तल्लुक, वाकई वो तो रहा बहुत सच्चा सच्ची बात, क्योंकि उसके सुनने का कोई वजह नहीं। तो कयामत के दिन ये मुजरिमीन कुफार बोलेंगे, ऐ अल्लाह ये शैतान जिस तरह अब हमसे अलग हो गया है, हमको दोबारा फिर दुनिया में भेज, हम इससे अलग होके बता। अल्लाह ताला फरमाए, वो मौका गुजर गया, इतना साल मैं तुमको जमीन में रखा, बहुत मौका दिया, कोई 40 साल किसी को, 60 साल किसी को, 70 साल तक मौका दिया, और एक मौका,
तो जाके क्या कर लोगे तुम? तो वो मौका मिलने वाला नहीं। इसी तरह इसलिए अच्छी तरह याद रखो, कब्र बरहक है, कब्र का अजाब बरहक है। अल्लाह की हर चीज, हर नेमत के साथ हम जी रहे हैं, एक एक सांस ले रहे हैं, कमा रहे हैं तो अल्लाह के तरफ से। अगर वो सेहतमंद हमको नहीं रखता तो हम कमा भी नहीं सकते। हम जो कमा रहे हैं अल्लाह के एहसान से, अल्लाह के करम से, उसकी नाफरमानी करेंगे तो ये बहुत बड़ी नाशुक्री। अल्लाह तुमको मीठी नींद दिया, तुम फजर की नमाज छोड़ देते हो, खला करते हो, तो अल्लाह की खतरनाक नाशुक्री तुम किए। तो ये नाशुक्री वाला अमल, ना जानवरों में नाशुक्रा कौन है? सांप, बिच्छू। सांप को दूध पिला के कोई पालता है, मगर सांप उसी को डस देता है। बिच्छू के साथ कितनी भी मेहरबानी करो, बिच्छू बराबर डसता है। तो इसलिए नाशुक्री वाला हर अमल एक एक सांप बनकर तुम्हारे साथ कब्र में रहेगा। ये कब्र में जो सांप आते हैं, बिच्छू आते हैं, कोई अफ्रीका के जंगलों से इम्पोर्ट एक्सपोर्ट नहीं होते। ये हर जाने वाला अपने साथ ले जा रहा है सांपों का जखीरा, अपने ही अहमाल है वो। ना शुक्री वाले तमाम अहमाल एक एक सांप और अजदहा बन जाते। तो आप अपने रब की नाशुक्री, अपनी जिंदगी में जितनी भी नाशुक्री हो गई, ना जाने अनजाने की वजह से या जो भी गलती, सच्चे दिल से तौबा करो और नमाजों की, पांचों वक्त की नमाजों की पूरी पाबंदी करो। झूठ, गीबत, नमीमत, किसी को सताना, किसी को तकलीफ देना, माँ बाप की नाफरमानी जैसे तमाम गुनाहों से अपने आप को बचाए रखो, तौबा करो, माँ बाप के सच्चे दिल से खिदमत करो, उन्हें खुश रखो। अल्लाह की सही मानों में सच्ची दिल से अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के बंदे बनो, तो कब्र भी रोशन होगा, कब्र जन्नत का बाग बन जाए, वरना कब्र दोजख का गड़ा बन जाए। तो करूंगा, ठीक है करूंगा, करूंगा ऐसे ही सोचते इब्लीस वैसी बोलता, ठीक है कर लेंगे, मगर वो करना आता नहीं फिर, उससे पहले मौत आ जाती। तो इसलिए अव्वलीन वक्त में हमको तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए और अपने ईमान को मजबूत और पुख्ता बनाने के लिए ईमान वालों की सोहबत में रहना चाहिए, अपने पीरों की सोहबत को इख्तियार करना चाहिए, ताकि ईमान हमारा सही हो जाए, हमको अल्लाह की पहचान मिले, हमको अपने अल्लाह हमारे रसूल की पहचान मिले, हम अल्लाह रसूल के पसंदीदा बंदों में शामिल हो जाए। यही अल्लाह वालों की सोहबत से ये नेमत मिलती है। अल्लाह ताला हम सबको कबूल फरमाए। वक्त 2 बज रहा है, बहरहाल अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह जो कुछ भी हमने कहा, जो कुछ भी तूने हमसे कहलवाया और जो कुछ भी हमने सुना, हम तमाम को इस पर अमल की तौफीक अता करे।